क्या आप जानते हैं कि छोटे छोटे पेप्सी के पैकेट फैक्ट्री में कैसे बनते हैं? सबसे पहले फैक्ट्री में ताज़ा दूध को बड़े कंटेनर में डाला जाता है। फिर इसमें चॉकलेट फ्लेवर का पाउडर और दूसरे जरूरी इंग्रेडिएंट्स डाले जाते हैं। में एक खास ब्लेड वाली मशीन लगाई जाती है जो दूध को तेजी से घुमाकर अच्छी तरह मिक्स करती है। मशीन का ब्लेड लगातार घूमता रहता है जिससे यह पूरा मिश्रण एकदम स्मूथ और क्रीमी बन जाता है। जब यह मिश्रण पूरी तरह तैयार हो जाता है तब इसे पाइप की मदद से पैकेजिंग मशीन तक पहुंचाया जाता है। यह ऑटोमेटिक मशीन प्लास्टिक फिल्म से छोटे छोटे पैकेट बनाती है। इसके बाद हर पैकेट में सही मात्रा में यह ड्रिंक भरी जाती है और तुरंत सील कर दिया जाता है। कुछ ही सेकंड में सैकड़ों छोटे पेप्सी पैकेट तैयार होकर नीचे कंटेनर में गिरने लगते हैं और इस तरह फैक्ट्री में रोज हजारों पेप्सी पैकेट तैयार होकर मार्केट में भेज दिए जाते हैं।